आज हम आपको एक माइक्रोटेक का ईबी मॉडल 900 VA जिसमें मेंस आ रहा है मगर चेंज ओवर नहीं ले रहा है। इन्वर्टर स्विच ऑन करने पर ये मेंस नहीं लेता है। इसको रिपेयर करना बताते हैं, आपको फॉल्ट दिखा देते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। देखिए, पहले हम इसको बैटरी से कनेक्ट करते हैं। ये माइनस वायर हम बैटरी से कनेक्ट करते हैं। प्लस वायर कनेक्ट किया। अब ये देखिए, हमारा इन्वर्टर ऑन हो रहा है मगर मेंस देने पर ये मेंस नहीं लेता। ढक्कन खोलते हैं। ये देखिए, ढक्कन खोला, कितनी डस्ट है इसमें, पूरी डस्ट भरी हुई है। पहले हम इसको क्लीन करते हैं, फिर आपको आगे रिपेयर करके दिखाते हैं। देखिए, अब हमने इस इन्वर्टर को क्लीन कर लिया। देखिए कितनी डस्ट थी, आपको दिखाया पहले। अब इसको हम बैटरी लगाकर कनेक्ट कर चेक करते हैं। ये हमारी सेंसिंग किट है इन्वर्टर मोड में। तो देखिए सही वर्क कर रहा है, आउटपुट भी देता है। ये देखिए, हम आपको आउटपुट भी चेक कराते हैं। ये हमारे पास मल्टीमीटर है, इसको हम 600 की रेंज में रखकर आपको आउटपुट चेक कराते हैं। ये देखिए, आउटपुट इसमें 287 वोल्ट इन्वर्टर मोड में सही वर्क कर रहा है। ये देखिए, हमारा आउटपुट निकाल रहा है। ये हमने इसका वायर कनेक्ट किया हुआ है मगर मेंस देने पर ये टिक टिक की आवाज करता है। आपको दिखाते हैं। ये देखिए, हमने इसमें मेंस कनेक्ट कर दिया। मेंस कनेक्ट करने पर ये देखिए टिट टिट की आवाज करता है। अब इस प्रॉब्लम को हम देखते हैं कहाँ सर है। मगर इसमें इन्वर्टर स्विच ऑफ करने पर मेंस ये पकड़ लेता है। अब इस प्रॉब्लम को हम आगे चेक करते हैं। देखिए, ये इन्वर्टर चेंज ओवर लेने की कोशिश कर रहा है मगर चेंज ओवर ले नहीं पा रहा है। इसलिए चेंज ओवर के लिए ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर लगा रहता है और इसकी आईसी की पिन नंबर 2 पर 60 से 70 वोल्ट मिलते हैं, तभी ये मेंस पकड़ता है। और ये डायोड, सबसे पहले हम इसमें 22-23 वोल्ट चेक करेंगे, ये ट्रांसफार्मर से, ड्राइवर ट्रांसफार्मर से आ रहे हैं कि नहीं। देखिए, सबसे पहले हम इसके वोल्ट चेक करते हैं। देखिए, इसमें 22-23 वोल्ट आ रहे हैं, कम हो रहे हैं, ज़्यादा हो रहे हैं। ड्राइवर ट्रांसफार्मर से 22-23 वोल्ट आने का मतलब ड्राइवर ट्रांसफार्मर सप्लाई निकाल रहा है। हम आगे इसके IN 4060 डायोड को चेक करते हैं, फिर आगे की फॉल्ट देखते हैं। देखिए, ये दोनों डायोड है, हम इसको मल्टीमीटर की सहायता से चेक करते हैं। मल्टीमीटर को हम डायोड रेंज में सेट कर देखिए, डायोड रेंज में सेट किया। अब इसको हम चेक करते हैं। डायोड सही बता रहा है, फिर भी हम इसको चेंज करके चेक करते हैं एक बार। तो नहीं, IN 4060 डायोड को, ये देखिए पुराने वो डायोड है, निकाल कर हटा दिया। अब हम इसको किट को इन्वर्टर में सेट कर चेक करते हैं। देखिए, इस किट में हमने सब चेक कर लिया। फॉल्ट इसकी मेन माइक्रो आईसी से थी। जब हमने दूसरी किट की माइक्रो आईसी निकाल कर, देखिए माइक्रो आईसी है हमारे पास, ये सेंसिंग किट की आईसी है। इसको जब हमने निकाल कर लगाया तब जाकर ये फॉल्ट हो गई। ज़्यादातर डायोडों से D1 डायोड और ये जो डायोड लगे हैं
D1 D2 डायोड ये, और ये D2 D3 D4 और D18 जीनियर डायोड से ये फॉल्ट होती है, मगर इसमें ये फॉल्ट यहाँ सप्लाई पहुँच रही थी और माइक्रो पे नहीं पहुँच रही थी, इस वजह से ये काम नहीं कर रही थी। अब देखिए हमने लगा दी है माइक्रो आईसी, अब ये वर्क कर रही है। अब आपको चेक कराते हैं। ये देखिए आईसी हमने बदल दी है इसकी। ये देखिए आईसी हमने बदल दिया। अब इन्वर्टर ऑन हो रहा है, आउटपुट भी दे रहा है। ये देखिए अब हम इसको मेंस लगाकर आपको चेक कराते हैं। ये हमने मेंस लगा दिया, बल्ब भी जल रहा है। देखिए ये चार्जिंग भी आ गई है। ये देखिए चार्जिंग भी आ गई और फैन भी हमारा चलने लगा। अब हम आपको इसका चार्जिंग एम्पियर चेक कराते हैं। ये हमारे पास क्लैम मीटर है, इस क्लैम मीटर से आपको इसकी चार्जिंग चेक कराते हैं। ये देखिए चार्जिंग 10 एम्पियर, 7 एम्पियर बैटरी चार्ज होने के कारण चार्जिंग कम बता रहा है और हमारा सेट अब ओके है। कृपया ये चैनल पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।